दोस्तों मशीन आया है मेरे पास, ये कोई पीबीटी है 501 है और स्टूडियो मेकर कंपनी का है। सीरीज वगैरह में दोस्तों मैंने लगा रखा है, कोई भी तरह का शॉर्टिंग नहीं है। लेकिन दोस्तों इसमें आवाज़ आ रही है बिल्कुल कम। बोले तो ये फुल वॉल्यूम और सारे वॉल्यूम बोले तो इसके खड़खड़ खड़खड़ कर रहे हैं और आवाज़ दोस्तों बहुत कम आ रही है। जैसे कि इसके बेस वोल्ट वगैरह नहीं आ रहे हो या फिर दोस्तों सप्लाई नहीं बन रही हो। और दोस्तों मशीन कहीं से रिपेयर करवाया था पहले और उसके बाद में दोस्तों ये प्रॉब्लम आई। पहले जल गया था तो रिपेयर करवाई, रिपेयर करने के बाद में ये प्रॉब्लम आई आवाज़ की। फिर उसके बाद मेरे पास लेके आए, महेंद्र भाई आप चेक करो। ये दोस्तों इसको चेक करते हैं तो मशीन को दोस्तों ऑन रखना है पहले। इस स्थिति में आवाज़ कम आ रही है और खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। दोस्तों ध्यान से देखना, ये देखो ये फुल आवाज़ है। ठीक है दोस्तों, तो क्या करते हैं, सबसे पहले लेते हैं मीटर, ठीक है ना आशु भाई। और मीटर को दोस्तों यहाँ पे करना है सबसे पहले 200 पे और सेम स्ट्रेंजर के जैसा है दोस्तों ये एम्पलीफायर। और सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, हमारे को इसके वोल्ट चेक करने हैं। कहीं दोस्तों वोल्ट तो कम नहीं आ रहे हैं तो पहले वोल्ट चेक करने दोस्तों। कैपेसिटर पे चेक करना है यहाँ पे, तो ये वाला है माइनस सप्लाई। यहाँ पे दोस्तों आ रहे हैं 49 वोल्ट आ रहे हैं, तो बिल्कुल सही है। यहाँ पे आ रहे हैं 49 प्लस वोल्ट सप्लाई पे। ठीक है दोस्तों, तो अब ये का ये वोल्ट दोस्तों यहाँ पे आना चाहिए जो यहाँ पर दे रखा है। ये देखो ये वाला वायर यहाँ पे, तो यहाँ पे भी दोस्तों सेम वोल्ट आ रहे हैं। अब दोस्तों इसमें ध्यान रखना है, ये जो एम्पलीफायर है इसमें दोस्तों इधर की तरफ 1943 लगे हुए हैं एक तरफ और दोनों तरफ 5200 है दोस्तों। इसमें इधर भी 5200 है, इधर भी 5200 ट्रांजिस्टर, थोड़ा पीछे। और दोस्तों ध्यान रखें इस एम्पलीफायर में दोनों तरफ 5200 ट्रांजिस्टर ही आते हैं। और दोस्तों इसमें एक तरफ ही बेस वोल्ट बताता है मेरे हिसाब से। तो यहाँ पे दोस्तों बेस वोल्ट चेक करते हैं। पीला जो वायर है ये वाला ऑडियो वोल्ट से आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों जो इसका ट्रांजिस्टर का बेस है तो यहाँ पे बेस वोल्ट आने चाहिए 5 से 6, तो 0.5 आ रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो यही आने चाहिए दोस्तों, सही है। उसके बाद में क्या करना दोस्तों, यहाँ पे वोल्ट चेक करना है दोस्तों। इसमें जो बेस है ये वाला, तो यहाँ पे दोस्तों इसमें बेस वोल्ट नहीं आएंगे और यहाँ पे दोस्तों वोल्ट आएंगे पूरे। यहाँ पे ये देखो 50 वोल्ट आ रहे हैं और ई मीटर में भी दोस्तों वोल्ट ही आएंगे यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो कंफ्यूज नहीं आना दोस्तों, ध्यान रहे। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे ये जो लाल वायर है ये वाला नारंगी कलर का, तो यहाँ पे दोस्तों बेस वोल्ट आते हैं मेरे हिसाब से। ये कलेक्टर है यहाँ पे और कलेक्टर पे दोस्तों यहाँ पे हालांकि बेस वोल्ट वगैरह नहीं आ रहा है मेरे हिसाब से दोस्तों। इसमें बेस वोल्ट एक तरफ ही आता है यहाँ पे, क्यों दोस्तों इधर ई मीटर में वोल्ट चलते हैं तो वोल्ट दोस्तों बराबर है तो आवाज़ आनी चाहिए बराबर, लेकिन दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है। अब क्या करेंगे, मशीन को बंद करके दोस्तों क्या करना है मैं बताता हूँ। ये जो बेस का वायर इधर आना सुबह, ये वाला वायर है दोस्तों यहाँ पे, ये वाला, इसको यहाँ से एक बार दोस्तों ओपन करके देखना है इस तरीके से। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों मशीन को ऑन करना है एक बार। दोस्तों इधर वाला सर्किट चल रहा है या नहीं चल रहा है मालूम पड़ जाएगा। जल्दी जल्दी दोस्तों ऑन करना, नहीं तो इसके ऑडियो बोर्ड में धुआं निकल जाएगा। ये वाला बेस का वायर खोलते दोस्तों धुआं निकलता, बाद में नहीं कहना महेंद्र भाई पता। और ये देखो कम आवाज़ आ रही है और मैं इसको लगाता हूँ यहाँ पे और ये देखो, यानी कि दोस्तों ट्रांजिस्टर इसके काम कर रहे हैं। तो आखिर दोस्तों ये आवाज़ क्यों नहीं आ रही है, फिर आवाज़ भी आना चाहिए लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। तो आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों, तो क्या करेंगे, एक बार यहाँ पे इधर आना सुबह, इधर की तरफ दोस्तों ये एक रेजिस्टेंस आती है दोस्तों ये वाली, तो ये वाली दोस्तों कहीं देख लेना है कहीं शॉर्ट वोर्ट तो नहीं हो रही है। यहाँ पे दोस्तों हो जाता है कभी कभी शॉर्टिंग, तो ऐसे चेक कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों अगर मान लो दोस्तों एम्पलीफायर छेड़ा हुआ है कहीं दिखाया है तो क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देखना है एक बार। ये वाला जो इसका बास टेबल है इधर ना सुबह, ये वाला बास टेबल है दोस्तों यहाँ पे ये वाला, तो बास टेबल खोलना है दोस्तों पहले। उससे पहले क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो ऑडियो के जो वायर आते हैं ये वाले, ये देखो 2 वायर आते हैं दोस्तों यहाँ पे, ये वाला जो इस ऑडियो बोर्ड का है दोस्तों वायर, ये वाला वायर यहाँ से हटाना है पहले। दोनों वायर को दोस्तों हटा देना है, इससे अर्थ को भी हटाना है और ग्रिड आता है दोस्तों इसका मेन, उसको भी हटा देना है ऐसे। अब दोस्तों इसका ऑडियो चेक करना सबसे पहले, कहीं ऑडियो कमजोर तो नहीं आ रहा हमारा। और यहाँ पे दोस्तों देखो ऑडियो बिल्कुल बराबर आ रहा है, ये लेवल दिख जाएंगे आप लोगों को, फुल लेवल आ रहे हैं यहाँ पे, यानी कि दोस्तों ऑडियो बराबर आ रहा है।
तो गड़बड़ दोस्तों या तो इसके बास टेबल में है। तो एक बार दोस्तों क्या करना है, पीछे से ये वाला पिन निकालना है और यहाँ पे दोस्तों इसको ऐसे चला के देखना है। ये वाला जो ग्रिड का वायर दोस्तों यहाँ पे लगाना है आगे की तरफ और ऐसे लगाना है, इधर आना चाहिए यहाँ पे, ये देखो। अब दोस्तों आवाज तो आ गई, इसकी फुल आवाज आ गई, लेकिन दोस्तों बास टेबल में कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसकी वजह से दोस्तों इसमें आवाज नहीं आ रही है। क्या करेंगे दोस्तों, इसका बास टेबल खोलते हैं पहले। हो सकता है दोस्तों किसी ने छेड़ दिया हो, ये खोलते हैं। इधर आना भाई, आंसू भाई, यहाँ से इसको खोल देता हूँ दोस्तों मैं पहले। और बास टेबल को दोस्तों मैंने खोल दिया। इधर आना सुबह, वहां से मत देखा दूर से ना। और ये वाला स्क्रू और दोस्तों यहाँ से ये भी खोलना पड़ता है। और अब दोस्तों बास टेबल को निकालते हैं बाहर। 100% दोस्तों छेड़ा हुआ है, तो कोई ना कोई गड़बड़ जरूर होगा इसमें। और यहाँ पे दोस्तों अब क्या करना है, अब ये है दोस्तों बास टेबल। ये देखो यहाँ पे पहले कहीं धुआं निकला था, है ना इसमें। और यहाँ पे दोस्तों कोई रेजिस्टेंस भी लगा रखी है। तो अब क्या करना है दोस्तों, वोल्ट चेक करना है। ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे नहीं लगा रखी है, तो यहाँ पे दोस्तों वोल्ट चेक करते हैं। पहले मैं मीटर लेकर आता हूँ और बोर्ड को यहाँ पे दोस्तों पीछे कुछ रखता हूँ। और दोस्तों बोर्ड को मैंने यहाँ पे रख दिया है। और अब दोस्तों मशीन को सीरीज में ऑन करना है वापस। ये ऑन कर दिया है मशीन को मैंने। अब दोस्तों इसके वोल्ट चेक करना है। सबसे पहले कहाँ पे वोल्ट चेक करना दोस्तों मैं बताता हूँ। तो दोस्तों ध्यान देना है, यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर आता है, ये वाला 2 नंबर ट्रांजिस्टर। एक तो ये हो गया, दूसरा ट्रांजिस्टर दोस्तों यहाँ पे ये वाला, ठीक है। ये वाला ट्रांजिस्टर दोस्तों 148 होगा, ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों एक रेजिस्टेंस आती है, देखो 330 के की, नारंगी पीला कलर है इसका, ये वाला। इस पे दोस्तों पहले वोल्ट चेक करना है, कितने वोल्ट आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से दोस्तों 1-2 वोल्ट आने चाहिए यहाँ पे। ये वाला ट्रांजिस्टर हो गया इसका, ये रहा, ठीक है। पहले यहाँ पे दोस्तों वोल्ट चेक करते हैं, 20-25 वोल्ट आने चाहिए यहाँ पे। और यहाँ पे आ रहे हैं, ये कितना आ रहा है सुबह, 1.5। तो दोस्तों यहाँ से तो ये वायर टूट गया, उसकी वजह से ये वायर वोल्ट नहीं आए यहाँ पे। ये प्लस वोल्ट है दोस्तों यहाँ पे। इसको दोस्तों हम यहाँ पे वापस लगा देते हैं पहले। चलिए, अब दोस्तों ये मैंने लगा दिया है यहाँ पे। और अब दोस्तों एक बॉडी पे लगाना है वायर को। और यहाँ पे दोस्तों वोल्ट चेक करते हैं पहले। और ये देखो 22 से 23 वोल्ट आ गया है यहाँ पे। अब क्या करना दोस्तों, ये जो ट्रांजिस्टर है ये वाला 47-48 जो भी है, तो उसका जो बीच वाला पॉइंट होता है दोस्तों, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लगी हुई है ये वाली 330 के की है। तो यहाँ पे वोल्ट चेक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आ रहे हैं 22.5, है ना, 22.5 वोल्ट आ रहे हैं दोस्तों। ये देखो 4 है ना, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे वोल्ट चेक करना है इस जगह पे। और यहाँ पे आ रहा है 23.6, ठीक है, ओके। अब दोस्तों एक और रेजिस्टेंस आती है यहाँ पे। ये जो ट्रांजिस्टर है इसका 3 नंबर ट्रांजिस्टर है, ये वाला। तो यहाँ पे दोस्तों ये रेजिस्टेंस लगा रखी है, किसी ने लगाई है यहाँ पे 10 के की, नारंगी भूरा काला नारंगी कलर का है, 10 के का रेजिस्टेंस है दोस्तों। तो यहाँ पे भी वोल्ट चेक करना है इस जगह पे ऐसे। तो यहाँ पे वोल्ट आ रहे हैं 23.2, 3 है ना, 3 आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। वोल्ट वगैरह तो सही आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है लगा रखी है ये वाली, इधर आना सब, ये देखो ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों किसी ने लगाई है यहाँ पे, तो मेरे हिसाब से ये गलत है। तो पहले क्या करना दोस्तों, मशीन को बंद करके यहाँ पे दोस्तों रेजिस्टेंस आती है 470 के की, 470 के की रेजिस्टेंस आती है दोस्तों। और यहाँ पे लगा रखी है 47 के की। तो पहले इसको चेक करते हैं, ये रेजिस्टेंस दोस्तों 470 के है या नहीं है। और ये है 47 ओम्स की लगा रखी है यहाँ पे। ये 47 ओम दोस्तों यहाँ पे नहीं लगती है पहले तो। और यहाँ पे दोस्तों ये 10 के की लगा रखी है ये वाली। तो दोस्तों 10 के की भी यहाँ पे रेजिस्टेंस नहीं लगती, कभी भी ध्यान देना दोस्तों। ये वाली रेजिस्टेंस यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है R23 लिखा हुआ दोस्तों, ध्यान रखना। यहाँ पे 330 के की रेजिस्टेंस लगती है दोस्तों। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कौन सी रेजिस्टेंस लगती है। ये दोस्तों रेजिस्टेंस किसी ने या तो गलत लगा दी है या कुछ तो हुआ दोस्तों। हो सकता है दोस्तों इन्हीं की वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है कभी।
और दोस्तों कभी कभी क्या होता है, रेजिस्टेंस जल जाती है ना, तो उसकी वजह से वैल्यू वगैरह मालूम नहीं पड़ता है। और दूसरी रेजिस्टेंस को दोस्तों ऐसे चेक करके हम लगा देते हैं, उनसे भी दोस्तों ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो इन रेजिस्टेंसों को यहाँ से निकालना है पहले। तो और अब दोस्तों मैं एक बोर्ड ले रहा हूँ सेम वो का वही, ये देखो थोड़ा सा छोटा जरूर है लेकिन दोस्तों सेम ही है, ये भी 501 का ही है, देखो ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों हम चेक करते हैं। तो हालांकि दोस्तों यहाँ पे देखो ये वाली रेजिस्टेंस है, यहाँ से जो हमने खोली थी सेम वही है दोस्तों। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ से यही है ना सुबह, ये देखो। तो दोस्तों इस वाली रेजिस्टेंस की वैल्यू चेक करते हैं हम मीटर से पहले। ध्यान से देखना दोस्तों, बाद में नहीं कहना यार महेंद्र भाई ने बताया नहीं। और ये रेजिस्टेंस को हम चेक करते हैं और यहाँ पे आ रहा है 470 72 आ रहा है ना सुबह, ठीक है। और ये जो रेजिस्टेंस लगा रखी थी इसमें ये थी देखो 47, ये 47 ओम्स की। और हालांकि दोस्तों ये कोई भी तरह का वैल्यू वगैरह ही नहीं बता रहा है। और वापस चेक करते हैं एक बार, मीटर को चेक करते हैं। मीटर बंद हो गया, ये नहीं मीटर बंद हो गया, तो वायर टूट गया। अब दोस्तों इस रेजिस्टेंस को हम चेक करते जो लगा रखी थी यहाँ पे। तो ये वाली रेजिस्टेंस ये देखो कितने बता रही है सुबह, 47 ओम्स, ये देखो 47 ओम्स बता रही है ना, ठीक है। तो ये दोस्तों गलत है, रेजिस्टेंस यहाँ पे ये नहीं लगेगी। और उसके बाद में दोस्तों ये जली हुई मैं वापस चेक करवाता हूँ, ये देखो जली हुई है दोस्तों लेकिन सही है 470 के, ठीक है ना। और एक रेजिस्टेंस है दोस्तों यहाँ पे ये वाली लगी हुई है, देखो ये वाली 330 के की है, ये लगानी है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। ये वाली सेम वैल्यू दोस्तों, ये वाली नारंगी नारंगी पीला कलर है, एक रेजिस्टेंस दोस्तों यहाँ पे लगानी है। और ये वाली दोस्तों हम जला हुआ रेजिस्टेंस हम लगा के देखते हैं दोस्तों कहीं ये चालू है या नहीं है। एक बार तो इसको निकालता हूँ मैं यहाँ से। और दोनों रेजिस्टेंस दोस्तों मैंने निकाल ली है यहाँ पे। और दोस्तों हम पीछे की तरफ भी लगा के देखते हैं पहले, यहाँ पे इस जगह हम सोल्ड कर देते हैं। ये सोल्ड कर दिया यहाँ पे। ये दोस्तों 330 के की रेजिस्टेंस है, इसको यहाँ पे हम फिलहाल सोल्ड कर देते हैं। और ये वाले दोस्तों अपने रेजिस्टेंस लगा दिए हैं यहाँ पे। अब दोस्तों मीटर को वापस करते हैं यहाँ पे, ठीक है 200 पे करके। अब दोस्तों यहाँ पे वोल्ट चेक करना है इस जगह पे, यहाँ से तो वोल्ट जा रहे हैं और इधर आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। मशीन को ऑन करना है तो कम वोल्ट आने चाहिए दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखना दोस्तों। ये जो 20-22 वोल्ट जो भी बता रहे हैं तो वो नहीं आना चाहिए दोस्तों, ध्यान रहे। जो इधर वोल्ट आ रहे हैं ना ये वाले कितना आ रहा है सुबह 23.4 दोस्तों, ध्यान से देखना। अब आगे की तरफ दोस्तों कम आने चाहिए वोल्ट, 2-3 वोल्ट कम आने चाहिए यहाँ पे, 4-5 वोल्ट या 2-3 वोल्ट। और यहाँ पे ये देखो कितना आ रहा है 18 वोल्ट हो गया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे भी कम आना चाहिए, पहले 23-24 वोल्ट आ रहे थे ना यहाँ पे, अब यहाँ पे भी थोड़ा सा कम आना चाहिए। ये देखो कितना वोल्ट कम हो गया 22.2, यानी कि हाँ 22.2 22 वोल्ट हो गए यहाँ पे। और ये 22 वोल्ट दोस्तों इधर क्या ट्रांजिस्टर वगैरह इधर उधर लगे हुए, तो उसकी वजह से इधर उधर घूम फिर के आते रहते हैं मशीनों में, ठीक है दोस्तों। अब मशीन को क्या करेंगे, वापस ये जो वायर हमने हटाए हैं इसका ऑडियो का ये वाला यहाँ पे लगाना दोस्तों, ध्यान रहे। इधर आना सुबह, मशीन को बंद करके यहाँ पे दोस्तों एक हाई फिल्टर लगा है ये वाला, उसका जो नीचे का ये है पॉइंट, ये वाला 3 नंबर पॉइंट, 3 नंबर पॉइंट पे दोस्तों लगाना है इस वायर को यहाँ पे। और एक वायर है दोस्तों इसका अर्थ का वायर है ये वाला, तो ये वाला लगाना दोस्तों। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, ये देखो ये वाला छोटा सा कैपेसिटर है कोई, तो इसका माइनस है दोस्तों यहाँ पे लगाना है और यहाँ पे सोल्ड कर देना है ऐसे, ठीक है सुबह। ये सोल्ड हो गया, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों क्या करेंगे, वापस इसको सीरीज में ही ऑन करेंगे। और अब दोस्तों चला के देखते हैं इसमें प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या हमारा नहीं हुआ। तो मशीन को दोस्तों सीरीज में ही ऑन करना है, अभी ऑन कर दिया है मैंने। और पहले दोस्तों सीरीज में चला के देखते हैं। अब दोस्तों देखो आधा वॉल्यूम में ये सीरीज जल गया ना सुबह, आधा वॉल्यूम खोल रहा हूं मैं ये, और आवाज भी दोस्तों इसकी फुल आ चुकी है। अब दोस्तों मैं लगाता हूँ इसको मेन में, पहले सीरीज में था ये लगा दिया मैंने मेन में। और अब देखते हैं इसकी आवाज।
अब दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या निकली, ओनली 2 रेजिस्टेंस होगी दोस्तों। किसी ने ये गलत रेजिस्टेंस लगा दी थी, तो उनकी वजह से दोस्तों ये प्रॉब्लम आई, और बहुत दिनों से ये परेशान भी था। और बोले तो कस्टमर भी दोस्तों मेरे पास आया था, ये बहुत दूर से केकड़ी से आया है, मेरे से करीबन होगा केकड़ी करीबन 70 या 75 किलोमीटर से आया था। ये दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो को शेयर जरूर करना दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा। आप लोगों को दोस्तों ये अगर प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों एक बार आजमा के देखना, 100% दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मिलते हैं दोस्तों कल शाम को 7 बजे। जय माता दी।